लो पिच साउंड है, किससे बेस्ट ऑस्कुलेट होगी? बेल से, बेल से बेस्ट ऑस्कुलेट होगी, ठीक है। प्रोड्यूस कैसी होगी? बाय द स्ट्राइकिंग ऑफ ब्लड विद द वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल, स्ट्राइकिंग ऑफ द ब्लड with the walls of ventricles during rapid ventricular filling phase, ठीक है, ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज, ठीक है। जिंदगी में ना कभी नोट करेंगे ना तो आपके मोर देन 70 to 80% प्रॉब्लम आपकी गलत सोच की वजह से होंगे। इतना बड़ा हवा नहीं होगा जो जितना आपने हवा बना के बैठे हुए होंगे, परेशान कर रहे होंगे, अपने आप बीपी हाई किया हो, शुगर हाई किया होगा आपने, ठीक है, कोर्टिसोल लेवल इंक्रीज करके आपने मून फेस किया होगा, बफलो हम की होगी, ट्रंगोलोपैथी की होगी, लेमन उससे अपीयरेंस बनाई होगी आपने, ठीक है। ये काम नहीं करना आपने, ठीक है। सोच को जितना सिंपल रखेंगे ना, सीधा सीधा सोचें, सिंपल रह के सोचें, आप गलत मत सोचें, कोई गलत कर भी तो उसको भी अच्छा सोचें, ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाएगा। कोई बंदा बात अच्छा कर होता है, आप गलत सोच के ना काम खराब कर देते हैं आप। आज कहते हैं आज मुझे लगता है आज मेरे साथ अच्छा नहीं होना, सोचते आ रहे हैं, गाड़ी ड्राइव आते आते रास्ते में 4 दफा किसी को मार के आ गए, भाई सोचते भी आ रहे हैं आज अच्छा नहीं तो अच्छा, तो आप खुद आप गलत काम करें। तो कभी ऐसा हो भी रहा तो आप कहेंगे आज अगर मेरे साथ बहुत अच्छा होगा, तो ऑटोमेटिकली अच्छा हो गया रहेगा आपके साथ, ठीक है। तो ये जितने भी गड़बड़ी होती है ना वो आपकी सोच की वजह से गड़बड़ी होती है, तो इसलिए गलत सोच को सोचना छोड़ दें, कहीं आपको बुरा काम नजर भी आ तो उसके पॉजिटिव एस्पेक्ट को निकालने की कोशिश करें, ठीक है। तो देखिए भाई ये आपने अंडरस्टैंड कर लिया, स्ट्राइकिंग ऑफ द ब्लड विद द वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल्स ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। और वॉल ऑफ वेंट्रिकल भी कौन सी वाली? टाइट वॉल ऑफ वेंट्रिकल, विद द टाइट वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल। जब वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल टाइट होंगी तो उसके साथ जब आगे ब्लड स्ट्राइक करेगा तो आपको T3 देखिए, T फॉर टाइट, T फॉर T3, T फॉर टाइट, T फॉर 3, T फॉर टाइट, T फॉर 3। तो जब भी वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल टाइट हो उसके साथ आगे ब्लड स्ट्राइक करे तो T3 सुनाई देगी। और टाइट वॉल होती कब है? लिख लीजिए आप, इसकी कॉजेज लिख लीजिए आप। ये कॉज किसमें मिलेगी आपको? नंबर 1 बच्चों में, चाइल्ड, नंबर 2 एथलीट्स के अंदर, और नंबर 3 वॉल्यूम ओवरलोड में। वॉल्यूम ओवरलोड, ठीक है। यानी कि बच्चों में और एथलीट्स में ना, बच्चों में और एथलीट्स में एस ये नॉर्मल है। मैंने आपसे बात की ना, एस कैन बी नॉर्मल, कैन बी एबनॉर्मल। नॉर्मल किस में होगी? बच्चों में और एथलीट्स में अगर आपको एस सुनाई देगी नॉर्मल है, और एबनॉर्मल कब होगी? इन केस ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड। वॉल्यूम ओवरलोड से मुराद क्या है? जब आपके हार्ट में वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड वॉल्यूम ज़्यादा आएगा। अब आप सोच के बताएं ब्लड वॉल्यूम आपके हार्ट में ज़्यादा कब होगा? इन केस ऑफ एनीमिया, प्रेगनेंसी। इसके अलावा और क्या होगा? ओवर एंथुजियास्टिक आईवी इन्फ्यूजन, CCF लिख लीजिए आप। तो वॉल्यूम ओवरलोड कब मिलेगा आपको? एनीमिया में। जो पेशेंट एनीमिक हो गए ना उसमें आपको ST हार्ट साउंड सुनाई देगी। आपको प्रेगनेंसी के अंदर ST हार्ट साउंड सुनाई देगी, क्योंकि आप जानते हैं एनीमिया और प्रेगनेंसी ये दो ऐसी कंडीशन है चूंकि इसमें हीमोग्लोबिन कम है, आपके टिश्यू में ऑक्सीजन पूरी नहीं पहुंच रही, तो आपकी बॉडी क्या करती है? पूरी ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए ब्लड वॉल्यूम को बढ़ा देती है। किसी में 5 लीटर तो 7 लीटर पे ले जाती है। तो जब वॉल्यूम ओवरलोड में चला गया ना पेशेंट, तो जैसे पेशेंट ओवरलोड में जाता है ST हार्ट साउंड हो जाती है। और ST हार्ट साउंड इज द फर्स्ट साइन ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड। लिख लीजिए आप, इज द फर्स्ट साइन ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड। ST हार्ट साउंड इज द फर्स्ट साइन ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड, ठीक है। तो आपने अगर आपसे कहा जाए फर्स्ट साइन ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड तो क्या है? ST हार्ट साउंड। एक सेपरेट कॉम्प्लीमेंट्री लिख लीजिए, साइंस ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड। एक सेपरेट कॉम्प्लीमेंट्री लिखिए, साइंस ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड, साइंस ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड। वॉल्यूम ओवरलोड के साइंस कौन से? देखिए फर्स्ट, देखिए मैं सीक्वेंस में लिखूंगा। जब भी किसी को वॉल्यूम पेशेंट को वॉल्यूम ओवरलोड डेवलप होना शुरू होगा तो सबसे पहला जो साइन अपीयर होगा वो S1 हार्ट साउंड है। फर्स्ट साइन टू ST हार्ट साउंड, फर्स्ट साइन टू अपीयर ड्यूरिंग वॉल्यूम ओवरलोड विल बी ST हार्ट साउंड। इस स्टेज पे अगर आपने वॉल्यूम ओवरलोड को कंट्रोल ना किया, आपने IV इन्फ्यूजन स्टॉप ना किया, आपने वाटर इनटेक आपने स्टॉप ना किया, डायरेक्टिक स्टार्ट ना की, तो अल्टीमेटली सेकंड साइन अपीयर हो जाएगा। और आप जानते हैं सेकंड साइन के रेस JVP,
रेस जुगुलर वीनस पल्स, फिर ये इंक्रीज हो जाएगी। अगर आपने अभी भी कंट्रोल ना किया, आपने आईवी इन्फ्यूजन स्टॉप ना किया, आपने डायबिटिक स्टार्ट ना किए, फिर क्या होगा, थर्ड साइन डेवलप हो जाएगा। अब थर्ड साइन क्या होगा, पल्मोनरी एडीमा। अगर आपने इसको भी पिक ना किया, आपने आईवी इन्फ्यूजन स्टॉप ना किया, आपने डायबिटिक स्टार्ट तो अल्टीमेटली फोर्थ साइन अपीयर होता है, स्पीडर एडीमा, स्पीडर एडीमा। फिर भी काम ना होगा तो क्या होगा, सेक्रल एडीमा, सेक्रल एडीमा। तो ये इन सीक्वेंस 5 साइंस हैं वॉल्यूम ओवरलोड की, ठीक है। अच्छा, जब आप जाएंगे ना इमरजेंसी में, जब या वार्ड्स में, जब आप अपनी हाउस जॉब कर रहे होंगे, तो क्या होगा, जब किसी को, और ये आपने ओवरलोड स्पेशली आप देख रहे हैं, जब किसी को आप आईवी इन्फ्यूजन दे रहे हो और पेशेंट एल्डरली हो, क्योंकि मैंने आपसे बात की थी ना, एल्डरली में बड़ा यू हैव टू वेरी कॉशियस, बड़ा स्लो इन्फ्यूजन करनी होती है आपने, क्योंकि एल्डरली के हार्ट भी कॉम्प्रोमाइज होते हैं, किडनी भी कॉम्प्रोमाइज होते हैं। थोड़ा सा फ्लूइड ज़्यादा चला जाए ना, हार्ट उसको टैकल कर पाता है, हैंडल कर पाता है, और ना ही किडनीज उसको हैंडल कर पाती है, तो पेशेंट ओवरलोड में चला जाता है। और जब पेशेंट ओवरलोड में जाए तो पहला साइन ये अपीयर होगा, फिर इन सीक्वेंस ये साइन इन सीक्वेंस अपीयर होंगे। लेकिन होता ये कि जब आप वार्ड में या इमरजेंसी में किसी एल्डरली को इन्फ्यूजन ब्लड इन्फ्यूज ट्रांसफ्यूज कर रहे हो, या आप आईवी नॉर्मल सलाइन से फ्लूइड रिप्लेस कर रहे हो, तो आप आके बार बार पीटर डीमा चेक कर रहे होते हैं, जो कि सबसे एंड पे आना है। भाई जो चीज़ सबसे एंड पे आनी है वो बार बार क्यों चेक कर रहे हैं आप देखेंगे अब हाउस जॉब जब करेंगे वहाँ पे प्रैक्टिस ये होगी, भाई जो साइन सबसे एंड पे आ रहे हैं, भाई किसी को आईवी इन्फ्यूजन चल रही हो, आगे पीटर डीमा चेक करें बार बार, भाई चेक करना तो प्रीकॉर्डियम को ऑस्कलेट करें, वहाँ पहला साइन। अगर प्रीकॉर्डियम ऑस्कलेट करनी नहीं आती, जेबीपी तो थर्ड ईयर एमबीबीएस में सिखा दी जाती है, तो जेबीपी चेक करें आप। भाई जेबीपी चेक करनी नहीं आती तो कम से कम आप ऑस्कलेट करें आप चेस्ट को फॉर बेसल कैपिटेशन, क्योंकि आप जानते हैं पल्मेडियम में बेसल कैपिटेशन स्टार्ट हो जाएगी ना, बेसल कैपिटेशन आना शुरू हो जाएगी। तो आप जो सिंपल काम करने वाले वो कर नहीं रहे, और जो सबसे एंड पे साइन आ रहा है आप उसको देखने पे लगे हुए हैं, तो आप ये सोच के कर रहे हैं भाई पूरा काम खराब हो जाए, फिर इससे मैनेजमेंट स्टार्ट करेंगे। भाई देखें पीटर एस3 हार्ट साउंड आ गई, जेबीपी रेज हो चुका है, पल्मेडियम डेवलप हो चुका है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ उसको हो रही है, अब आप उसको फिर भी फ्लूइड दे रहे हैं, फिर पीटर डीमा आ गया, आप कहेंगे आप क्या करें, से हाथ पैर फूल जाते हैं, पेशेंट भी आपसे हाथ से निकलने की पूरी कोशिश कर रहा होता है, बात निकल भी जाते हैं, ठीक है। तो ये काम नहीं करना आपने, ठीक है। तो जब भी किसी एल्डरली को आपने ब्लड ट्रांसफ्यूजन करनी हो, आपने कोई सा भी फ्लूइड इन्फ्यूज करना हो, तो यू हैव टू बी वेरी कॉशियस, यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। तो आपने उस दौरान वॉल्यूम ओवरलोड के साइंस को देखते रहना है। अगर आपको ऐसी हार्ट साउंड पिक करनी नहीं आती तो कम से कम जेबीपी देखते रहे आप, ये देखनी आती प्री को आप चेस्ट को ऑस्कलेट करते हैं फॉर बेसल कैपिटेशन, ठीक है। तो ये इन सीक्वेंस मैंने आपको समझ रखे हैं। तो ये आपका एस3 कैन बी नॉर्मल इन केस ऑफ चिल्ड्रन एंड एथलीट्स, कैन बी एबनॉर्मल इन केस ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड, और वॉल्यूम ओवरलोड में क्या है आपके पास, एनीमिया, प्रेगनेंसी, इसके अलावा कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर, सीसीएफ, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर। तो कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर में भी आपका क्या हुआ, ऐसी हार्ट साउंड अपीयर हो जाएगी। सो एनीमिया में, प्रेगनेंसी में, इन शॉर्ट हर वो कंडीशन जिसमें वॉल्यूम और ओवर एंथुसियास्टिक आईवी इन्फ्यूजन में, ठीक है। पेशेंट जब ओवरलोड में जाएगा तो पेशेंट में ऐसी हार्ट साउंड अपीयर होगी, ठीक है। हर नेक्स्ट हम बात करेंगे S4 हार्ट साउंड के बारे में। नेक्स्ट इज S4 हार्ट साउंड। S4 हार्ट साउंड भी लो पिच साउंड है, इसके लिए बेल से ऑसिलेट करेंगे, और ये कैसे प्रोड्यूस है, स्ट्राइकिंग ऑफ द ब्लड विद स्टिफ वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल, यानी कि स्टिफ वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल, विद स्टिफ वॉल्स ऑफ द वेंट्रिकल ड्यूरिंग, अब बताएं ड्यूरिंग में क्या लिखेंगे आप, ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोली, ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोली, ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोली, ठीक है। बाकी सब कुछ वही है, जो रेड मैंने लिखा वो डिफरेंट है, ठीक है। तो जब भी आपसे S4 हार्ट साउंड की बात कीजिए, आप बताएंगे S4 हार्ट साउंड इज अ लो पिच साउंड विल बी ऑस्कलेटेड विद द हेल्प ऑफ बेल एंड इट विल बी प्रोड्यूस्ड ड्यू टू स्ट्राइकिंग ऑफ द ब्लड विद द स्टिफ वॉल्स ऑफ द वेंट्रिकल ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोली, ठीक है। एट्रियल सिस्टोली में जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ब्लड जोर से आके स्टिफ वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल से जब आके हिट करेगा तो आपको S4 हार्ट साउंड सुनाई देगी। और आप जानते हैं स्टिफ वेंट्रिकल वॉल्स होंगी कब, लिख लीजिए, इन केस ऑफ एल्डरलीज। और नंबर 2 लिखेंगे आप एंजाइना, नंबर 3 MI। तो एल्डरलीज में ये नॉर्मल है, एंजाइना और MI में ये एबनॉर्मल है, ठीक है। तो आपने कहा S4 हार्ट साउंड कैन बी नॉर्मल, कैन बी एबनॉर्मल। नॉर्मल कब होगी, एल्डरली में। S3 हार्ट साउंड नॉर्मल किस में थी, चिल्ड्रन और एथलीट्स में। और S4 हार्ट साउंड नॉर्मल कब होगी, एल्डरलीज में।
है। और या एबनॉर्मल कब होगी, जब किसी को एंजाइना या एमआई होगा। तो S4 हार्ट साउंड कैन बी अ फीचर ऑफ एंजाइना और एमआई। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। तो ये आपने S4 हार्ट साउंड नॉर्मल एबनॉर्मल दोनों चीज़ अंडरस्टैंड कर लिया। अब आप लिखेंगे ट्रिपल गैलप और सबमिशन गैलप के बारे में। ये ट्रिपल गैलप क्या चीज़ है, सबमिशन गैलप क्या चीज़ है। ट्रिपल गैलप ये क्या होगा, ये ट्रिपल गैलप के पास, ये सिंपल ट्रिपल गैलप है। अब देखें जब आप रिकॉर्डिंग को ऑस्कुलेट करें तो आवाज़ कैसे सुनाई देगी, वो से देखिए आप। लुप डुप टुप लुप डुप टुप लुप डुप टुप लुप डुप टुप। पॉइंट क्लियर हो गया, इसको ट्रिपल गैलप कहेंगे। अब बताएं ट्रिपल गैलप किसका फीचर है। ट्रिपल गैलप इज अ फीचर ऑफ वॉल्यूम ओवरलोड, इज अ फीचर ऑफ CCF, इज अ फीचर ऑफ एनीमिया, फीचर ऑफ प्रेगनेंसी। याद है आपको। तो SC के बारे में आपने पढ़ा था ना कि कहाँ किस किस में मिले, वही इसकी कॉजेज है ट्रिपल गैलप की। तो जब भी आप रिकॉर्डिंग को ऑस्कुलेट करें, आपको रिकॉर्डिंग से आवाज़ सुनाई दे लुप डुप टुप लुप डुप टुप लुप डुप टुप लुप डुप टुप। देखिए लुप डुप टुप लुप डुप टुप लुप डुप टुप। तो ये ट्रिपल गैलप है। किसका फीचर है, वॉल्यूम ओवरलोड, CCF का, एनीमिया प्रेगनेंसी का। हम नेक्स्ट है सबमिशन गैलप। सबमिशन गैलप, इसमें क्या होगा, लुप डुप टुप टुप। और से देखिए लुप डुप टुप टुप लुप डुप टुप टुप लुप डुप टुप टुप लुप। देखेंगे आपका थंब यहाँ होगा, थंब से पहले जब आपको कैरोटिड इम्पल्स पैल्पेट हो उससे पहले लुप सुनाई देगा, डुप टुप टुप बाद में सुनाई देगा। जैसे ही आपको यहाँ कैरोटिड इम्पल्स फील होगी उससे पहले लुप और उसके बाद डुप टुप टुप लुप डुप टुप टुप लुप डुप। सुन लीजिए लुप डुप टुप टुप लुप डुप टुप टुप। तो ये आपका सबमिशन गैलप। बताएं सबमिशन गैलप कब होगा, अगर पेशेंट को इस्केमिक हार्ट डिजीज के साथ CCF डेवलप हो जाए। देखिए इस्केमिक हार्ट डिजीज के बाद CCF डेवलप होता है ना, इंजाइना के बाद MI के बाद पेशेंट हार्ट फेलियर में चला जाता है। यानी कि किसी पेशेंट को इंजाइना हुआ या MI हुआ तो उसके फ़ौरन बाद पेशेंट को CCF डेवलप हो गया, तो उसको क्या कहेंगे हम, सबमिशन गैलप कहेंगे। ठीक है। तो अगर किसी पेशेंट में इंजाइना MI के बाद हार्ट फेलियर डेवलप हो जाए तो उसमें सबमिशन गैलप मिलेगा। इसका मतलब है सबमिशन गैलप इज अ फीचर ऑफ इस्केमिक हार्ट डिजीज अलॉन्ग विद CCF। पॉइंट क्लियर हो गया आपको। इस्केमिक हार्ट डिजीज, ये इस्केमिक हार्ट डिजीज और ये CCF दोनों जिसमें इकट्ठे हैं उसमें सबमिशन गैलप मिलेगा आपको। ठीक है। तो ये आपने इन तमाम साउंड्स को तो अंडरस्टैंड कर लिया ना, S1 S2 S3 S4। अब हम बात करें क्लिक स्नैप की बात करेंगे, फिर पेरिकार्डियल नॉक रप्ट और मर्मर्स की बात करेंगे। देखिए आज छुट्टी जल्दी कर देंगे, परेशान हो। 9:30 का क्या तो था मैंने, लेकिन जब ये मर्मर्स खत्म हो जाएंगे ना उसी टाइम छुट्टी हो जाएगी आपकी। ठीक है, जल्दी हो जाएगी। नहीं ये इंशाल्लाह बहुत जल्दी कर देंगे। देखिए ये देखें S3 S4 तो हो गया ना। अब देखें क्लिक और स्नैप, और ये अभी 4 साउंड कैसे जाएंगे, अभी 4 खत्म हो जाएंगे, फिर मर्मर थोड़ा सा टाइम मर्मर पर इंशाल्लाह ये खत्म हो जाएगा। ठीक है। अच्छा देखें ये क्लिक और स्नैप क्या चीज़ है, वो से देखिएगा पता। देखिए मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, वो से देखिएगा। किसी को आवाज़ सुनाई दी, किस चीज़ की, जनरेटर की, उसकी नहीं, ये डोर ओपन होने की। नॉर्मली डोर ओपन होने पे आवाज़ आनी चाहिए, आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए, नहीं आनी चाहिए ना। क्यों नहीं आनी चाहिए, जब तक हिंजेस प्रॉपर्ली लुब्रिकेटेड होंगे ना तो ओपनिंग बड़ी साइलेंट सॉफ्ट होगी, आवाज़ ही नहीं आएगी आवाज़ खोलने की। जब हिंजेस में रस्ट होगा ना तो जब आप डोर ओपन करें तो बताएं ओपनिंग से चूचना की आवाज़ आएगी ना। इसलिए नॉर्मली डोर ओपन होने पे आवाज़ नहीं आनी चाहिए। अगर डोर ओपन होने पे आवाज़ आ रही तो उससे मुराद ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, और एबनॉर्मलिटी के रेस्ट इन द हिंजेस में जब रेस्ट होगा तभी ओपनिंग में चूचना की आवाज़ आएगी ना। इसी तरह ये जो वेल्स है ना, जब ये नॉर्मल होते हैं और जब नॉर्मल वेल ओपन करते हैं कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं करते, और जब ये एबनॉर्मल हो कब, स्टीनोसिस। देखिए ट्राइकास्पिड स्टीनोसिस, माइट्रल स्टीनोसिस, एओर्टिक स्टीनोसिस, पल्मोनरी स्टीनोसिस,
तो जब इन 4 वेल्व में स्टेनोसिस होना, और ये जब ये स्टेनोटिक वेल्व ओपन करेंगे ना, तो इनकी ओपनिंग से जो आपको एबनॉर्मल साउंड सुनाई देगी, कहीं पे इसको स्नैप कहेंगे, कहीं पे क्लिक सुनाई देंगी, कहीं पे स्नैप कहेंगे, कहीं पे क्लिक कहेंगे। अब क्लिक कब कहेंगे, स्नैप कब कहेंगे, सुन लीजिए। देखिए ये दोनों आपकी एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, प्रोड्यूस्ड ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एबनॉर्मल वेल्व्स। जब भी आपके एबनॉर्मल कार्डिक वेल्व्स ओपन करेंगे, उनकी ओपनिंग से जो एबनॉर्मल साउंड सुनाई देगी, उसको या क्लिक कहेंगे या स्नैप कहेंगे। आप क्लिक कब कहेंगे या स्नैप कब कहेंगे, बहुत सिंपल है, ड्यूरिंग सिस्टली। ड्यूरिंग सिस्टली जब एबनॉर्मल वेल्व ओपन करें, उनकी ओपनिंग से जो आवाज सुनाई दे उसको कहेंगे क्लिक। और ड्यूरिंग डायस्टली जब एबनॉर्मल वेल्व ओपन करें, उसकी ओपनिंग से जो आवाज सुनाई दे उसे स्नैप कहेंगे। तो क्लिक की डेफिनेशन लिखिए आप साथ। अब बताएं क्लिक की डेफिनेशन क्या होगी। एबनॉर्मल हार्ट साउंड, एबनॉर्मल हार्ट साउंड produced due to opening of abnormal cardiac pulse। ठीक है, abnormal heart sound produced due to opening of abnormal cardiac pulse during सिस्टोलिक। इसका मतलब है क्लिक सिस्टोलिक हार्ट साउंड है, डायस्टोलिक हार्ट साउंड है, सिस्टोलिक हार्ट साउंड। ये एबनॉर्मल सिस्टोलिक हार्ट साउंड है क्लिक, और प्रोड्यूस कैसे होगी, ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एबनॉर्मल कार्डिक वेल्व्स। अब डायग्राम आपके सामने, तो सोच के बताएं, सिस्टली के दौरान कौन से दो वेल्व ओपन करेंगे, कौन से वेल्व ओपन करेंगे जी? सिस्टली की बात कर रहे हैं हम, सिस्टली की बात कर रहे हैं। देखें जल्दी मुझे आंसर नहीं चाहिए, सोच समझ के आंसर करें। ड्यूरिंग सिस्टली कौन से दो वेल्व ओपन करेंगे, एओर्टिक एंड पल्मोनिक। अगर एओर्टिक स्टेनोसिस होगी तो A1 ऑस्कल्टेटरी एरिया पे क्लिक सुनाई देगा आपको। अगर पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस होगी तो आपको पल्मोनिक ऑस्कल्टेटरी एरिया पे क्लिक सुनाई देगी। आप पॉइंट क्लियर हो गया। तो मुझे बताएं क्लिक फिर सुनाई कहाँ देगी, एट बेस ऑफ हार्ट। तो क्लिक विल बी ऑस्कल्टेटेड एट बेस ऑफ हार्ट, ये बेस ऑफ हार्ट पे ऑस्कल्टेट होगी, एट बेस ऑफ हार्ट। जानते हैं व्हाट इज बेस ऑफ हार्ट? यानी कि A1 ऑस्कल्टेटरी एरिया और पल्मोनिक ऑस्कल्टेटरी एरिया को आप बेस ऑफ हार्ट कहते हैं। तो अगर आपसे कहा जाए बेस ऑफ हार्ट पे कौन सी एबनॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देगी ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एबनॉर्मल वेल्व, क्लिक। इसका मतलब आपने क्लिक को ऑस्कल्टेट कर, तो बताएं प्रीकॉर्डियम में किसको ऑस्कल्टेट करेंगे, बेस ऑफ हार्ट को ऑस्कल्टेट करेंगे आप। बेस ऑफ हार्ट ये ब्रॉड वेक्टर में, इससे मुराद के एओर्टिक A1 एरिया एंड पल्मोनिक एरिया। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? तो बेस ऑफ हार्ट पे अगर ओपनिंग ऑफ वेल्व से आपको कोई एबनॉर्मल साउंड सुनाई, इसको क्लिक कहेंगे। और वो एबनॉर्मल वेल्व कौन से होंगे, अगर यहां सुनाई दे तो एओर्टिक स्टेनोसिस, यहां सुनाई दे तो पल्मोनरी स्टेनोसिस। अब लिखिए स्नैप, अब लिखिए स्नैप। तो स्नैप का होंगी एट एपेक्स ऑफ द हार्ट। एपेक्स ऑफ द हार्ट से मुराद क्या, माइटल वेल्व। तो स्नैप की डेफिनेशन है एबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एबनॉर्मल कार्डिक वेल्व ड्यूरिंग डायस्टोली, ड्यूरिंग डायस्टोली। ठीक है, तो ड्यूरिंग डायस्टोली आपको स्नैप सुनाई देगी। तो अगर आपसे कहा जाए कि माइटल वेल्व पे आपको स्नैप एक एबनॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देगी ड्यू टू ओपनिंग ऑफ द एबनॉर्मल कार्डिक वेल्व, तो मोस्ट लाइकली एबनॉर्मलिटी क्या लिखेंगे आप, माइटल वेल्व स्टेनोसिस। अगर ट्राइकस्पिड एरिया पे आपको क्लिक स्नैप सुनाई दे रही है तो इससे मुराद क्या होगा, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। ठीक है, तो जब भी, और डायस्टोली के दौरान कौन से वेल्व ओपन होते हैं, ये दो वेल्व ओपन होंगे डायस्टोली के दौरान, ट्राइकस्पिड और माइटल। तो जब ये वेल्व एबनॉर्मल होंगे और इनकी ओपनिंग से जो एबनॉर्मल साउंड सुनाई देगी उसको स्नैप कहेंगे आप। ठीक है, तो स्नैप हो या क्लिक हो, दोनों में कॉमन पॉइंट के दोनों एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं। प्रोड्यूस कैसे होंगे, ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एबनॉर्मल वेल्व्स। डिफरेंस क्या होगा, एक सुनाई देगी सिस्टली में, एक सुनाई देगी डायस्टोली में। एक सुनाई देगी एपेक्स ऑफ द हार्ट पे, एक सुनाई देगी बेस ऑफ द हार्ट, एपेक्स ऑफ, एक सुनाई देगी बेस ऑफ हार्ट पे, एक सुनाई देगी एपेक्स ऑफ द हार्ट पे। बेस ऑफ हार्ट पे कौन सी सुनाई देंगी, क्लिक्स, वो क्लिक्स होंगी, और जो एपेक्स में सुनाई देगी वो स्नैप होगी। क्लियर हो गया आपको? अब आप हेडिंग दीजिए पेरिकार्डियल नॉक, पेरिकार्डियल नॉक। पेरिकार्डियल नॉक,
पेरिकार्डियल नॉक। अब देखिए पेरिकार्डियल नॉक इज एबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड ड्यू टू, लिख लीजिए डेफिनेशन में, मैं समझाता हूँ इसको। एबनॉर्मल हार्ट साउंड produced, abnormal heart sound produced due to sudden HAULT, sudden halt in diastole, due to sudden halt in diastole। ठीक है, देखिए ये आपका हार्ट और हार्ट के गिर्द ये क्या होगा, ये क्या चीज़ होगी, प्रीकॉर्डियम होगी ना। ये प्रीकॉर्डियम है, ये पेरिकार्डियम है, ये प्रीकॉर्डियम है, पेरिकार्डियम, और ये प्रीकॉर्डियम है, पेरिकार्डियम है, ये पेरिकार्डियम है। प्री तो पढ़ लिया आपने, ये प्रीकॉर्डियम की डेफिनेशन नहीं लिखी थी पार्ट ऑफ एंटीरियर चेस्ट वॉल, वो प्रीकॉर्डियम था, ये पेरिकार्डियम है। ये हार्ट की जो लेयर पेरिकार्डियम, एंडोकार्डियम, मायोकार्डियम, पेरिकार्डियम कहते हैं, ये प्रीकॉर्डियम कहते हैं। एंडोकार्डियम, मायोकार्डियम, पेरिकार्डियम कहते हैं ना, ये पेरिकार्डियम है। और पेरिकार्डियम की 2 लेयर्स होती हैं, जो साथ जुड़ी हुई लेयर हो, जो बिल्कुल साथ साथ हो, उसे क्या कहते हैं, विसरल पेरिकार्डियम, और जो अवे है उसे क्या कहते हैं, पेराइडल पेरिकार्डियम। तो मुझे बताइए जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेगा, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करेगा, तो बताइए इन दोनों लेयर्स में फ्रिक्शन पैदा होगी ना, और इस फ्रिक्शन से बचने के लिए नेचर क्या करती है, इसमें लुब्रिकेंट डाल देती है, उसको पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं। तो इसमें आपके पास है क्या, पेरिकार्डियल फ्लूइड है सारा आपके पास। सो एज टू डिक्रीज फ्रिक्शन ड्यूरिंग सिस्टली एंड डायस्टली। तो सिस्टली और डायस्टली के दौरान पेरिकार्डियम की इन दोनों लेयर्स, पेरिकार्डियम की दोनों लेयर्स में फ्रिक्शन को कम करने के लिए नेचर ने यहाँ पे एक फ्लूइड रखा हुआ है, और फ्लूइड का नाम क्या, पेरिकार्डियल फ्लूइड। सो एज टू डिक्रीज रेजिस्टेंस, इसको लुब्रिकेट करने के लिए। ठीक है, अब देखिए अब ये सडन, अब देखिए आपके मायोकार्ड ऐसे आपका ये हार्ट है, ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा सिस्टली, अब ये रिलैक्स यहाँ तक आएगा ना। ठीक है, ये आपका साइज चेक कर लीजिए, ये आपका हार्ट मसल कॉन्ट्रैक्ट करके यहाँ पे, अब रिलैक्स होकर यहाँ पे आएगा ना, फिर कॉन्ट्रैक्शन, फिर